हेलो दोस्तों, तो विंटर के लिए सबसे बढ़िया प्रोडक्ट आपको मिलने वाली है प्रीमियम वेपोराइजर। विंटर के दौरान सर्दियां रहती है तो इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है और प्राइस मैं आपकी इसको बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही अमेजिंग रहेगी। तो कुछ इस टाइप के बॉक्स पैकिंग में आएगा जिसके अंदर कि आपको इस तरीके से पूरा वेपोराइजर मिलने वाला है। सबसे पहले इसका जो अटैचमेंट रहते हैं वो देख लेते हैं। तो एक कुछ इस टाइप का आपको अटैचमेंट मिलेगा, दूसरा छोटा वाला मिलेगा, यहाँ से डायरेक्टली स्टीम ले सकते हो। और थर्ड वाला ये रहता है, अगर आप इसके अंदर विक्स वगैरह डाल के लेना चाहते हो स्टीम तो डायरेक्टली ले सकते हो, सर्दी हो गई है तो आपको। नेक्स्ट देखते हैं इसका जो मेन मैकेनिज्म रहता है, कुछ इस टाइप का रहता है। यहाँ पे इसका मैकेनिज्म रहता है जो कि पानी को भाप में बदलता है। और केबल देख सकते हो, आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का केबल भी मिलने वाला है इसके अंदर। यहाँ पे आप पानी स्टोर कर सकते हो, यहाँ पे वाटर लेवल भी इंडिकेट किया हुआ है। तो आपको कुछ इस तरीके से पूरा वेपोराइजर मिलेगा इस तरीके से बॉक्स पैकिंग में, वो भी ड्यूड ऐप में, सिर्फ और सिर्फ 65 रुपीज़ में। और इसका SKU कोड है 1251।